सो हेलो गाइस, अगर आपको भी किसी से हो चुका है मोहब्बत, अगर लगाने चाहे तो आप भी लव वाले रिंगटोन, कसम से यार बहुत ही बेहतरीन रिंगटोन ले आया हूँ। जो कि यार इस रिंगटोन का इस्तेमाल मैं खुद अपने फ़ोन में करता हूँ। यार अगर आप भी लगाना चाहते हो यार 2 मिनट की वीडियो, यार जब तक ये वीडियो खत्म नहीं होगा भाई प्लीज़ इस वीडियो को छोड़ के मत जाना यार, मत जाना। चलो गाइस, जो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को रिंगटोन, तो यार सुनाऊंगा भी दिखाऊंगा भी, तो आप लोग थोड़ी वीडियो में बने रहो। यार यहाँ पे देख सकते हो यार बहुत सारे रिंगटोन है, आप अपने फ़ोन में लगाते लगाते थक जाओगे। लेकिन यार यहाँ का रिंगटोन जो है ना भाई खत्म नहीं होगा। यहाँ पे देखो ऊपर सर्च वार भी दे रखा है। यहाँ पे जो भी नए नए वीडियोस, जो नए नए म्यूजिक आते हैं, यहाँ पे आप अपने उसे टाइटल सर्च करो, यहाँ पे रिंगटोन बन के आ जाएगा। यार बहुत ही गजब गजब है यार। मैं आपको रिंगटोन सुनाऊंगा, तो यार देख सकते हो भाई मैं थोड़ी सी क्लिप सुनाऊंगा, जो कि यार ज़्यादा सुनाने से हमको जो है ना कॉपीराइट स्ट्राइक मिल सकता है। तो थोड़ी सी मैं आपको सुनाता हूँ। तो भाई आप सुने होंगे यार कितना बढ़िया लगता है सुनने में यार। इसी तरह सारे इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल से सारे रिंगटोन हैं। इस रिंगटोन का इस्तेमाल हमारे कहने से एक बार जरूर करो यार। तो यार आपको जो भी रिंगटोन पसंद है अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे सेटिंग दिया हुआ है। तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरह का अलाउ आएगा, तो इसे अलाउ कर देना। यहाँ पे ऑप्शन आएगा ऑन करने का, तो इसे ऑन कर दोगे आपका फ़ोन में रिंगटोन सेव हो जाएगा। तो गाइस अब बारी आ रहा है कि इस एप्लीकेशन को कहाँ से और कैसे डाउनलोड करना। तो दोस्तों आपको क्या करना, सिंपली आपको जिस वीडियो को अभी आप देख रहे हो यार, जिस वीडियो को देख रहे हो अभी यार, यहाँ पे देख सकते हो यार आपकी मोहब्बत की कसम यार, लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में घंटी बटन को ऑल पे प्रेस कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। यहाँ पे देखो भाई ऊपर यहाँ पे कोने में एक डॉट दिखाई दे रहा है, सिंपली इसमें क्लिक जैसे करोगे तो डिक्टेशन खुल जाएगा। यहाँ पे ब्लू कलर में एप्लीकेशन लिंक दिया है, सिंपली इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो आप अपने फ़ोन में, इसी तरह मज़ेदार सब रिंगटोन सेव करने के लिए। तो गाइस उम्मीद है आपको वीडियो पसंद पड़ा तो एक लाइक कर देना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग अपना ख्याल रखना।